तो ये है मारुति की स्विफ्ट और ये आ रखी है एनर्जी ऑटोमोटिव गैराज में। तो सर से पूछते हैं क्या प्रॉब्लम था, कैसे इन्होंने सॉर्ट आउट किया, क्या है। ये गाड़ी आई थी हमारे पास 3 प्रॉब्लम के लिए। एक लो पिकअप के लिए थी, एक गाड़ी सेक करती थी एंड गाड़ी में नॉइज आती थी गड्ढे में जाने पे, रफ रोड पे। जो लो पिकअप की थी वो बेसिकली क्लच से रिलेटेड प्रॉब्लम थी, क्लच इसकी वीक थी तो क्लच चेंज कर दिया और सॉर्ट आउट हो गया। जो नॉइज़ रफ रोड पे आती थी वो सस्पेंशन की थी, स्टीयरिंग में थी। तो स्टीयरिंग कुछ चाइल्ड पार्ट्स मारुति से आता है, तो हमने वो चाइल्ड पार्ट्स, ये है ओरिजिनल मारुति का पार्ट्स है, तो हमने वो चाइल्ड पार्ट्स चेंज कर दिया। प्लस जो रबड़ बूसेस होते हैं, रबड़ बूसेस चेंज हो गया है। तो ये सारी चीज़ें। उसके अलावा एक हम और ख़ास चीज़ का ध्यान रखते हैं, जो गाड़ी आती है लीगली इसमें रिपीट होना चाहिए। लोग नॉर्मली स्क्रू लगा देते हैं या नट बोल्ट लगाते हैं जी। ये स्क्रू या नट बोल्ट ये रॉन्ग है, कभी भी चालान हो सकता है। इसलिए हम जो भी काम करते हैं प्रॉपर इसके अंदर रिपीट सिस्टम भी हम कर रहे हैं, सब चीज़ों के कंप्लीट। और उसके अलावा सर्विस भी हमने किया है, तो सर्विस में भी आपको बताना चाहेंगे इन फ्यूचर कि क्या क्या हम करते हैं। बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे फाइनली हमारी गाड़ी रेडी है, ये वॉशिंग के लिए जाएगी। बाकी आप देख सकते हो रिपीट लग रही है। बाकी लाइट की टेस्टिंग हो गई है, सारा लाइट जला के देख लिया है हमने। बाकी वॉशिंग होगी, वॉशिंग के बाद थोड़ा सा साफ़ सफाई होगी, देन गाड़ी डिलीवर किया जाएगा क्लाइंट को, या फिर क्लाइंट आएंगे, वो उसके ऊपर डिपेंड है। तो देख सकते हो। तो यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ हैं जिनका काम चल रहा है ऑलरेडी। तो हेलो गाइस, यहाँ पे हम स्विफ्ट की व्हील बेयरिंग चेक करें, फ्रंट व्हील बेयरिंग। तो अभी राइट साइड का चेक करें। आई थिंक मुझे ऐसा लग रहा है कि आवाज़ आ रही है, तो लेफ़्ट हैंड साइड में चलते हैं। बेयरिंग में दोनों में, तो यहाँ पे लेफ़्ट साइड की बेयरिंग में आवाज़ आ रही है, तो बेयरिंग में प्रॉब्लम है। इसको हम चेक कर लेते हैं। कैलिपर। हाँ, ये आवाज़ आ रही है। हाँ, इसमें हाथ अगर हमने लगा दिया फिर नहीं आएगी। जो आपका ब्रेक पैड होता है उसमें लगता है हाँ, कैलिपर। हाँ, अच्छा। उसमें लगा है। अब इसको खोलो, लिंक रॉड वगैरह चेक कर लेना, जो भी है मैन से बात करते हैं। तो ये है हमारा गियर बक्सा है ना, ये हाँ। गियर बक्सा है। यहाँ पे लगे हमारा क्लच प्लेट, जो कि ये क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट ख़राब हो गया। कैसे पता चलता है ये ख़राब हो गया? ये घिस गए। अच्छा, घिस गया ये पूरा। तो अभी इसमें लगाएंगे, पहले इसको अच्छे से क्लीन करेंगे। तो साथ ही साथ हम इसको क्या करेंगे, क्लच पेडल को भी क्लीन करेंगे, ताकि ये जो क्लच पेडल है वो आराम से स्मूथली दबे। तो ये देख सकते हो। ये क्या है वैसे? ऑयल है। तो ये पुराना बेयरिंग है क्लच प्लेट का, जो कि ख़राब हो रखा है, जो कि यहाँ पे लगे आपका, यहाँ पे लगता है ये। तो ये ख़राब हो रखा है, इसके जगह में नया बेयरिंग डलेगा, क्लच प्लेट डलेगा। तो ये सॉकर है स्विफ्ट का, इसका माउंटिंग चेंज हुआ ना। तो इस माउंटिंग में क्या ख़राबी आ गया? ये बैठ गया, ये दबाव के कारण बैठ गया है। ताकि जब गाड़ी चलती है वो स्मूथ चल नहीं पाती है, लाइक गड्ढे आते हैं तो थोड़ा सा गाड़ी में आवाज़ आती है। तो उसके वजह से क्या है, हम सिर्फ माउंटिंग चेंज करें। सॉकर सही है। और हर हमेशा ध्यान रखिए, सॉकर आपका तब ख़राब होता है जब यहाँ ऑयल आने लग जाता है, बट यहाँ अभी कोई ऑयल नहीं आया। तो यहाँ पे ये क्या लग रहा है इसको? इसको पूरा क्या बोलते हैं? हब बोलते हैं। हब बोलते हैं, जिसमें टायर लगता है आपका। हाँ। अच्छा, तो इसका बेयरिंग ख़राब था, जो कि साउंड कर रहा था, आवाज़ आ रहा था टायर से। ठुक गई पुरानी। नहीं ठुक दी, नहीं ठुक गई, नहीं ठुक गई। नहीं ठुक गई, ये ठुक गई। ये नहीं ठुक के आई है, लग के आई है ये बेयरिंग। तो यहाँ पे सॉकर लग रहा है हमारा, यहाँ का लग चुका है हमारा, यहाँ का लगना बाकी है, फिटिंग कर रहे हैं। अच्छा, ये थ्रोटल बॉडी स्प्रे भी होता है शायद।
तो इसका इस्तेमाल आपका जंक टोटल बॉडी में यूज़ किया जाता है ताकि जो कार्बन हार्बन जमा रहे उसको निकालने में मदद करती है। तो यहाँ पे हमारा बेयरिंग लग रहा है। ये बेयरिंग किसका होता है? ये क्लच बेयरिंग है। क्लच बेयरिंग है। क्लच दबाएंगे तो प्रेशर प्लेट को दबाता है। अच्छा, प्रेशर प्लेट को दबा, इसलिए गियर डलता है भाई। फ्राई फ्राई व्हील। अच्छा, ये अंदर लगता है क्लच प्लेट के। हाँ, इसी के ऊपर क्लच सेट टाइट होता है। सेट होता है ना ये। अच्छा, ये फेस कट गया तो फेस कराना फेस कराने गया था। अच्छा, ये घिसाई हुई इसकी फेस हुई, जो आपका खुरदापन है वो सारा निकल गया है। फ्राई व्हील था, उसका बेयरिंग है, खोल के ये है फ्राई व्हील का बेयरिंग। तो किसका किसका बेयरिंग होता है एक आपका? फ्राई व्हील बेयरिंग, क्लच बेयरिंग, अच्छा, और क्लच साइड में तो यही बेयरिंग होते हैं। अच्छा, यही बेयरिंग होते हैं ना जो क्लच साइड में लगते हैं। हाँ, अभी तो तो इसको सेट किया जा रहा है बेयरिंग को, फ्राई व्हील का। तो ये प्रॉपर सेट हो गया, इसको घुमा के ये हमारा प्रेशर प्लेट और क्लच प्लेट। तो इसको सेट किया जा रहा है। अभी इसका तो यहाँ पे हमारा प्रेशर प्लेट और क्लच प्लेट का लग गया है। आपका बाहर की साइड में प्रेशर प्लेट है और अंदर साइड में क्लच प्लेट है। तीन वोल्ट ऊपर रखे होंगे। तो यहाँ पे हमने गियर बक्सा चढ़ा दिया है और थोड़ा टाइम लगेगा इसमें, आधा घंटा नट कसने में, क्योंकि काफ़ी सारे नट खुलते हैं। आदिल लिया खाना कितना टाइम लगेगा? इसमें ऐसे ही लगेगा आधा घंटा। आधा घंटा लगेगा ना नट कसने में पूरे? सब कुछ हो जाएगा आधे घंटे में फिटिंग। ट्रैक असेंबली बेसिकली इसमें होता क्या है कि अंदर में इसकी बूस आती है। मारुति में या किसी कंपनी इसकी चाइल्ड पार्ट नहीं देती है बूस। अच्छा, तो तो हमने इसकी लाइलून की बूस बनवा के लगवाते हैं। लॉन्ग लाइफ है और चीप एंड बेस्ट। इसमें आपकी स्टीयरिंग की कॉस्ट आपकी काफ़ी कम हो जाता है, नियर अबाउट आप 15% आती है इसमें कॉस्ट, और लाइफ करीब करीब उससे ज़्यादा ही होता है। यहाँ पे देख सकते हो चेसिस लगा रहे हैं, पूरा सेट कर रहे हैं स्टीयरिंग जैक के साथ। उठाओ। हाँ, वही है। चलो एक मिनट चिमटे वाले गोली फंसा ले। हाँ, फंसा। कोई बात नहीं। उठा अरे इतना नहीं खींचना। चलो
इतना खींच में कैसे है ये? आवाज में उठाओ। उठाओ, उठाओ। बस 1 मिनट। आ गया। बैठ गया, छोड़ दे। बैठ गया। उसको जोड़ना पड़ेगा। वो तो जुड़ गया। तो यहाँ पे फाइनली हमारी गाड़ी रेडी है, ये वॉशिंग के लिए जाएगी। बाकी आप देख सकते हो रिपीट लग रही है। बाकी लाइट की टेस्टिंग हो गई है, सारा लाइट जला के देख लिया है हमने। बाकी वॉशिंग होगी, वॉशिंग के बाद थोड़ा सा साफ़ सफाई होगी, देन गाड़ी डिलीवर किया जाएगा क्लाइंट को, या फिर क्लाइंट आएंगे, वो उसके ऊपर डिपेंड है। तो देख सकते हो, तो यहाँ पे बहुत सारी गाड़ियाँ हैं जिनका काम चल रहा है ऑलरेडी।